उपलब्ध ऑक्सीजन मास्क केवल 12 से 15 मिनट के लिए ऑक्सीजन प्रदान करता है और इस दौरान पायलट विमान एक सुरक्षित ऊंचाई तक पहुंचा देता है, जहां यात्री सामान्य रूप से सांस ले पाते हैं। यदि कोई व्यक्ति केबिन में हवा के दबाव कम होने के बावजूद ऑक्सीजन मास्क का उपयोग नहीं करते हैं, तो वे हाइपोक्सिया यानी कि मस्तिष्क में ऑक्सीजन की कमी के शिकार हो सकते हैं, जो अंततः ब्रेन डैमेज या मौत का कारण बन सकता है। नंबर 3, हवाई जहाज में वैक्यूम प्रेशर बहुत अधिक होता है। जब आप हवाई जहाज में टॉयलेट सीट पर बैठकर फ्लश दबाते हैं, तो पहले से उपस्थित वैक्यूम प्रेशर में वृद्धि हो जाती है, जिसके परिणाम स्वरूप आप टॉयलेट में फंस सकते हैं। यही वजह है कि ज्यादातर हवाई जहाजों में टॉयलेट पर बैठकर फ्लश नहीं करने संबंधित नोटिस चिपकाए जाते हैं। नंबर 4, हवाई जहाजों को इस तरह से डिजाइन किया जाता है कि इन पर आसमानी बिजली का कोई असर नहीं होता है। हर वर्ष कम से कम एक बार या हर 1000 घंटे की उड़ान में एक बार आसमानी बिजली किसी न किसी जहाज से टकराती है, लेकिन 1963 के बाद से अब तक आसमानी बिजली की वजह से कोई विमान दुर्घटनाग्रस्त नहीं हुई है।